हेलो गाइस, वेलकम टू टेक माइंड माइंड यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखने वाले कि कैसे कस्टम रोम के अंदर जो कैमरा होता है उसके शटर साउंड को कैसे हम ऑफ कर सकते हैं। ठीक है, क्या होता है कि कस्टम रोम के अंदर जो कैमरा होता है उसके शटर साउंड ऑफ करने से भी ऑफ होता नहीं है। तो आज इसका सोल्यूशन देंगे। तो आपके पास बस एक एप्लीकेशन होना चाहिए, वो है मैजिक मैनेजर। अगर आप कस्टम रोम यूज करते हो तो आपको तो पता ही है कि मैजिक क्या है। ठीक है, तो बस वो एप्लीकेशन होना चाहिए और मैं जो स्टेप्स आप लोग को आगे बताऊंगा वो फॉलो करना है। ठीक है, एंड देन आपका जो कैमरा साउंड है वो ऑफ डेफिनेटली हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं, और चैनल पे अगर नए हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। तो लेट्स प्ले द म्यूजिक। तो गाइज़ आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मैं एक कस्टम रोम यूज़ कर रहा हूँ जो है रिसरेक्शन रिमिक्स, और ये लेनोवो K6 पावर है। तो अभी हम क्या करेंगे, देखेंगे कि कैमरा जो साउंड है वो होता है या फिर नहीं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मैंने डिसेबल करके रखा है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो शटर साउंड है, ठीक है, यहाँ पे डिसेबल करके मैंने रखा है। तो अभी हम एक पिक्चर क्लिक करेंगे। तो गाइस देख सकते हैं यहाँ पे शटर साउंड ऑफ होने के बाद भी जो कैमरा साउंड है वो हो रहा है। ठीक है, अब इसका सॉल्यूशन देखेंगे। आपको जाना है सीधा मैजिक मैनेजर में। ओके, जाने के बाद आप लोगों को सीधा जाना है यहाँ पे डाउनलोड्स ऑप्शन में, और यहाँ पे आप लोगों को सर्च करना है डिसेबल। ठीक है, यहाँ पे आप लोगों को सर्च करना है डिसेबल, एंड सर्च करने के बाद आप लोग को ऊपर मिल जाएगा डिसेबल स्क्रीनशॉट एंड कैमरा साउंड्स। ओके, तो इसको इंस्टॉल करना है। ठीक है, यहाँ पे करेंगे इंस्टॉल, एंड देन हम लोग यहाँ पे करेंगे रीबूट। ओके ओके, तो रीबूट होने के बाद मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। ओके, तो गाइस फ़ोन रीस्टार्ट हो चुका है। अभी इसकी जो साउंड है कैमरा की उसको हम चेक करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो साउंड है वो ऑफ हो चुका है। तो दोस्तों इसको आप किसी भी रोम में इंस्टॉल कर सकते हो। ठीक है, ये हमेशा वर्क करेगा। तो अगर आपको नहीं पता कि मैजिक कैसे इंस्टॉल करते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, उसमें जाकर डाउनलोड कर सकते हैं आप लोग, और TWRP में उसको इंस्टॉल कर सकते हैं। ठीक है, तो आई होप ये वीडियो आप लोगों को काम आया। तो अगर इस वीडियो का अच्छा लगता है तो एक लाइक ज़रूर करना, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।